हेलो स्टूडेंट्स, पहले तो आप सबको बहुत बहुत बधाई जिनका जे और रिटन टेस्ट क्लियर हो चुका है। बट अभी आपको नहीं बैठना है, अभी आपको टाइपिंग टेस्ट भी क्लियर करना है। तो आपको मैं एक बहुत अच्छी खुशखबरी दे रहा हूँ। जे का एडमिट कार्ड आउट हो चुका है। तो आपको इसको कहाँ से डाउनलोड करना है ये बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो आपको hpssp.hp.gov.in जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाना है। उस पर यहाँ पे नीचे जाके डाउनलोड्स में जाना है फ्रेंड्स, और इसमें डाउनलोड टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड इस पर क्लिक करना है। इसमें रोल नंबर डालना है, जो भी है आपका उसका रोल नंबर उसको डालिए। रोल नंबर आप कोई भी डाल सकते हैं, जैसे जो भी आपका है। ये मैं रैंडमली कोई भी डालता हूँ जो सिलेक्टेड है। तो ये देखिए, ये हमारा उन्होंने बताया हुआ है, ठीक है। ये अभी उन्होंने ये कुछ नहीं बताया कि आपका पेपर कब कब है। ये वो एक दो दिन बाद शायद बताएं कि पेपर कब है। पर उन्होंने एक फॉर्मेट दिया है, ये देखो नीचे प्रिंट। इस प्रिंट पे क्लिक करूँगा तो ये फॉर्मेट हमें प्रिंट करना है और इसको लेके जाना है जब हमारा टाइपिंग टेस्ट होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें क्या क्या लेके जाना है। पहली बात तो इसमें एक जो आपने स्टार्टिंग में अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरा है उसको प्रिंट करके लेके जाना है। दूसरा, ये जो एडमिट कार्ड है नीचे ये लेके जाना है। ये यहाँ वहाँ पर ही फिल करना है एग्जामिनेशन हॉल में, ये फिल करके नहीं जाना इसको, ठीक है। तो ये दो चीज़ें लेके जानी है जिस टाइम पे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। और इसमें एक और जो कीबोर्ड के बारे में है, कई कुछ बच्चे हैं जो अपना अपना कीबोर्ड ही लेके जाना चाहते हैं, तो वो लेके जा सकते हैं। पैसे वहाँ पे भी आपको कीबोर्ड प्रोवाइड किया जाता है। बट कुछ बच्चे जैसे कई बच्चों की अच्छी प्रैक्टिस बैठी होती है उनके कीबोर्ड को, तो वो भी लेके जा सकते हैं। बट वो जो कीबोर्ड है वो ब्लूटूथ वाला नहीं होना चाहिए, ठीक है ही, वो यूएसबी वाला कीबोर्ड होना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, तो आप अच्छे से तैयारी करो, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। मार्क्स चाहे कितने भी हों, अगर आपका टाइपिंग टेस्ट क्लियर नहीं हुआ तो आप एट द एंड क्वालिफाई नहीं कर रहे हो। तो टाइपिंग टेस्ट बहुत अच्छे से तैयारी करें और इसको क्लियर करें। विश यू ऑल द बेस्ट। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो। थैंक यू।